दोस्तों क्या होगा अगर एक चालू कंडीशन वॉशिंग मशीन के अंदर पत्थर डाल दिया जाए तो। दोस्तों वॉशिंग मशीन तो नॉर्मली कपड़े धोने के लिए होता है, लेकिन आज के वीडियो में हम इसमें पत्थर डालेंगे। दोस्तों इस एक्सपेरिमेंट को मिस्टर इंडियन हैकर ने किया है, जो कि यूट्यूब पर बहुत ही फेमस है। तो सारा वीडियो का क्रेडिट उन्हीं को जाता है। उन्होंने सबसे पहले एक वॉशिंग मशीन को लिया और उसको ऑन करके उसमें पत्थर डाल दिया, और पत्थर डालने के बाद तो लग रहा था कि मशीन पागल हो गया है और इधर उधर फुदकने लगा। दोस्तों इसको देखकर हंसी बहुत आ रही थी। थोड़े समय बाद मशीन के पुर्जे अलग हो गए और मशीन का मेन मैकेनिज्म बाहर आ गया। बाहर आते ही राउंड राउंड घूमने लगा, जो कि बहुत तेज वाइब्रेट हो रहा था। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक जरूर करें।